हमारे पास गाड़ी आई है टोयोटा 2005 मॉडल। गाड़ी में मिसिंग है, अभी आप दिखा सकते हैं इधर दिखाओ, ये गाड़ी में सब हुआ है। अभी हम इसका हाइट खोलेंगे, हाइट खोल के वाल इसकी ग्रेन करवा के बाहर दे दिन दोबारा इसकी फिटिंग करेंगे इंशाल्लाह। नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाएंगे। No, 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 no,